السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم اللہ رب العزت نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں زندگی کے ہر مرحلے میں رہنمائی عطا فرمائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی اپنی جو گھر کی زندگی تھی اس کو اتنا واضح طور پر امت کے لیے بطور نمونہ رکھا ہے کہ آج امت مسلمہ کے لیے وہ گھریلو زندگی بھی رہنما اصول فراہم کرتی ہے. چنانچہ ابھی جو آیت تلاوت کی سورہ احزاب کی, اللہ رب العزت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں یہ تلقین کی کہ جب نکاح کا خطبہ ہوتا ہے تو اس میں وہ یہ چار آیتوں میں سے ایک یہ بھی آیت پڑھی جاتی ہے کہ جس میں گھریلو زندگی کے بارے میں اہم اصول اللہ تعالیٰ نے بتائے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. آج بھی کوئی انسان اپنے گھر کے معاملات کو درست کرنا چاہے تو ایک عمل کر لے, ایک کام کر لے, اللہ اس کے گھر کے کاموں کو معاملات کو درست کر دے گا انشاءاللہ. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ لیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرو اور درست بات کہو, سیدھی بات کہو, غلط بات نہ کہو. یصلح لکم اعمالکم, وہ اللہ تمہارے کام درست کر دے گا. یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تم اپنے بول کو درست کر لو, تمہارے سارے کام درست ہو جائیں گے, یہ جملہ نہیں ہے. یہاں میں پھر ترجمہ عرض کرتا ہوں. اے ایمان والو, اللہ سے ڈرو اور اپنے بول کو درست کر لو. یصلح, اب یصلح کے اندر جو ہوا ضمیر ہے یہ اللہ کی طرف راجع ہے. یصلح لکم اعمالکم, وہ اللہ تمہارے کام درست کر دے. تم اپنی ذمہ داری پوری کر دو, اللہ اپنا وعدہ پورا کر دے گا. اور یہ بول درست کیسے ہوتا ہے, درست بول کیا ہوتا ہے؟ کبھی کبھی گھر میں انسان سچ بولتا ہے, اسے بڑا اعتماد ہوتا ہے میں نے سچ بولا ہے, لیکن گھر کے حالات بگڑ جاتے ہیں. کبھی بیوی سچ بولتی ہے, کبھی نندیں سچ بولتی ہیں, کبھی ساس سچ بولتی ہے, کبھی شوہر سچ بولتا ہے, گھر کے حالات بگڑ جاتے ہیں. اس لیے کہ وہ سچ تو بولتا ہے لیکن وہ قول سدید نہیں ہوتا, درست بول نہیں ہوتا. عجیب سی بات ہے. سچ بولنا اچھی بات ہے, سچ بولنے ہی کی تلقین کی گئی ہے, جھوٹ بولنے سے بچنے کو کہا گیا ہے. لیکن انسان, میں نے کہا کہ یہ سارے لوگ گھر میں سچ بولتے ہیں کبھی کبھی, اور گھر کے سارے حالات تہ بالا ہو جاتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے کہ غیبت میں انسان ہمیشہ سچ بولتا ہے. غیبت کرتے ہوئے انسان ہمیشہ سچ بولتا ہے. غیبت کسے کہتے ہیں؟ کسی انسان کے اندر برائی ہو, کوئی عیب ہو, پھر اس کی غیر موجودگی میں وہ عیب بیان کیا جائے تو وہ غیبت ہوتی ہے. اس لیے غیبت کرنے والا بڑے اعتماد کے ساتھ غیبت کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں سچ بول رہا ہوں, آپ کنفرم کر لیں, میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں.
अल्लाह के बंदे दूसरे का ऐब उसकी गैर मौजूदगी में बयान कर रहे हैं, सच बोल रहे हैं, लेकिन ये गीबत है, ये अल्लाह को पसंद नहीं है ये सच बोलना। इसलिए कि अगर वो ऐब उस बंदे के अंदर ना हुआ जो ये बयान करता फिर रहा लोगों में, तो ये तो बोहतान है, तोहमत है, ये तो गीबत ही नहीं है सिरे से। गीबत तो होगी तब जब दूसरे के अंदर बुराई होगी, वो ऐब होगा। अब घरों के अंदर जब एक दूसरे की गीबतें होती हैं, घर के हालात बिगड़ जाते हैं, और बंदा सारे कहते मैं सच बोल रहा हूं, झूठ तो नहीं बोल रहा, अल्लाह के बंदे सच बोलना है, वो भी अल्लाह की रहनुमाई के मुताबिक। चुगलखोरी घर के उमूर को, बाद की जिंदगी को तबाह करने वाली चीज, हमारे घरों को, हमारे इदारों को तबाह करने वाली चीज। इसलिए कि चुगलखोरी से दिलों में तोड़ पैदा होता है, इसलिए अल्लाह बड़ा नाराज होता है। यहां तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया कि ला यदखुल जन्नत नम्मामुन, चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। ला यदखुल जन्नत, दूसरी हदीस ला यदखुल जन्नत कत्तातुन, के चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा, दाखिल नहीं होगा। क्यों? ये लोगों के दिल तोड़ता फिरता था, घर के अफराद के दिलों में दूरी पैदा करता फिरता था। इसलिए चुगलखोरी की तारीफ, उसकी डेफिनेशन जहन में रखनी चाहिए। चुगलखोरी होती क्या है? किसी की अच्छी या बुरी बात को दूसरे तक पहुंचाना ताकि इन दोनों में फसाद हो जाए। किसी की अच्छी या बुरी बात को दूसरे तक पहुंचाना ताकि इनके दरमियान फसाद हो जाए। बुरी बात तो समझ में आ जाती है, क्योंकि बुरी बात दूसरे तक पहुंचाए। अच्छी बात की मिसाल देने लगा, कोई भी उसको बुरा नहीं समझेगा, लेकिन उसे घरों में फसाद होता है। शादी हो गई, अब दूल्हा ने देखा कि अभी ठंड का मौसम है तो एक गर्म सूट लाकर बीवी को दे दिया, कोई बुरी बात है? अच्छी बात है, सवाब मिलता बीवी के हकूक अदा करने पर, उसके ख्याल रखने पर। उसने जनाब सर्दी का मौसम देखकर गर्म सूट लाया बीवी के लिए, तो जो उसकी नंद थी यानी शोहर की बहन, वो फौरन माँ को जाकर कहती है मोहतरमा के लिए सूट आया। अब बताइए कौन सी बुरी बात है इसमें? लेकिन माँ को वो बताना चाहती है कि पहले तुम्हारे लिए सूट आया करते थे, शादी के बाद किसी और के लिए आएंगे। अब माँ पूछेगी उसको क्यों नहीं लाए मेरे लिए, फसाद होगा ना, घर में फसाद होगा। सूट लाना भी बुरी बात नहीं, सूट की इत्तला देना भी बुरी बात नहीं, लेकिन बीच में नीयत देखें कि क्या है। दो दिलों में दूरी। तो जो शख्स दो दिलों के दरमियान दूरी पैदा करने का जरिया बनता है, अल्लाह उसको जन्नत में नहीं जाने देगा। इसलिए कि उसने लोगों की जिंदगी को जहन्नम बनाया हुआ है, अपने घर के माहौल को उसने जहन्नम बनाया हुआ है चुगलखोरी के जरिए। इसलिए मुफस्सिरीन ने लिखा कि कौल सदीद किसको कहते हैं, दुरुस्त बोल किसको कहते हैं? दुरुस्त बोल उसको कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने इंसान के बोल, इंसान की जुबान से जो लफ्ज निकलते हैं, उसके अंदर कुरान मजीद में जितने ऐब बयान किए गए हैं जुबान के, उसमें से कोई ऐब उस बोल के अंदर ना हो तो वो कौल सदीद है, वो दुरुस्त बोल है। उस बोल के अंदर झूठ ना हो, उसके अंदर गीबत ना हो, उसके अंदर चुगलखोरी ना हो, उसके अंदर बोहतान तराशी ना हो, उसके अंदर इस्तेज़ा तमस्खुर मजाक उड़ाना ना हो। मजाक उड़ाने से अगले का दिल टूटता है। उसके अंदर ताना ना हो, उसके अंदर तहकीर तजलील ना हो, दूसरे की तहकीर तजलील ना हो। ला तनाबज़ू बिल अल्क़ाब बिसल इस्मुल फुसूक बादल ईमान। उसके अंदर धोखा ना हो। जुबान से बोलता है धोखा देता है, मुनाफिक की निशानी। युखादिउन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यखदउन इल्ला अन्फुसहुम वमा यशउरून।
इधर जाता है तो कहता है मैं आपके साथ हूँ, उधर जाता है वो कहता है मैं आपके साथ हूँ। मुनाफिक, सूरह बकरा में अल्लाह ने समझाया। अपनी जुबान को धोखे में इस्तेमाल करना, ये भी कौले सदीद नहीं। अपनी जुबान को तमस्सुर इस्तेहज़ा में इस्तेमाल करना, ये भी कौले सदीद नहीं। एक तो अल्लाह ताला ने ये उसूल बताया, दूसरा उसूल अल्लाह ताला ने घरेलू मामलात को दुरुस्त करने के लिए बताया, कामयाब जिंदगी। आज हर शख्स चाहता है मेरे घर की जिंदगी कामयाब हो जाए, मेरी अपनी जिंदगी कामयाब हो जाए। जब शादियां होती हैं तो लड़के वाले चाहते हैं हमारे बेटे की जिंदगी कामयाब हो जाए, और लड़की वाले चाहते हैं हमारी बेटी की जिंदगी आइंदा कामयाब हो जाए। और मुसीबत क्या होती है कि लड़के वालों के जहन में कामयाब जिंदगी का और मेयार होता है, और लड़की वालों के जहन में कामयाब जिंदगी का मेयार कुछ और होता है। तभी तो वो समझाते हैं लड़की को दबा के रखना, और लड़के को लड़के वाले समझाते हैं देखो दबना नहीं बल्कि एक दो लगा देना शुरू की जिंदगी में। वो एक अलग मौजू आ रहा है। दोनों की जिंदगी कामयाब जिंदगी का तस्वुर अलग अलग है दोनों तरफ, लेकिन अल्लाह ताला ने कामयाब जिंदगी का तस्वुर कुछ और सिखाया। इसी आयत में फरमाया वमन युतिअल्लाहा वरसूलहू फकद फाज़ फौज़न अज़ीमा, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करेगा उसने बड़ी कामयाबी पाली। दुनिया की भी कामयाब जिंदगी, आखिरत की भी कामयाब जिंदगी। हर मरहले में ये सोचता रहे कि अब अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हुक्म है, रिश्तों के ख्याल में, हकूक की अदायगी में, जिंदगी गुजारने में, घरेलू जिंदगी में। आज की नशिस्त में सूरह अहज़ाब की इस आयत को तिलावत कीजिएगा, इसका तर्जुमा पढ़िएगा कि अल्लाह ने कितने हमें सुनहरी उसूल सिखाए जिंदगी गुजारने के। हम माहौल को दुरुस्त करना चाहते हैं, अपने बोल को दुरुस्त कर लें। हम अपने घर के हालात को दुरुस्त करना चाहते हैं, सिर्फ अपने बोल को दुरुस्त कर लें। ये भी महसूस ना कीजिएगा कि हमारे करने से क्या होगा, एक के करने से क्या होगा। एक के करने से भी बहुत कुछ होता है, एक के करने से भी बहुत कुछ होता है। बुजुर्ग इसी तरह समझाते हैं, जो रहनुमा होते हैं वो इसी तरह समझाते हैं। वो एक औरत गई थी बुजुर्ग के पास कि मेरा शौहर बड़ा झगड़ालू है, बड़ा बदजुबान है, बड़ी गालियां निकालता है, घर में आता है लड़ता है, तंग आ गई हूँ। तो बुजुर्ग ने एक तावीज़ दिया था और कहा था ये तावीज़ ले लो बड़े काम का। जो ही शौहर घर में दाखिल हो इसको दांतों के नीचे दबाना, और जितना शौहर ज्यादा गुस्से में आए उतने जोर से दांतों के नीचे दबाना, तब ये असर करेगा, और एक हफ्ते बाद आके बताना। चुनाचे वो एक हफ्ते बाद आई, ऐसे ही किया उसने। घर के हालात बहुत बेहतर हो गए, उसने बदजुबानी भी काफ़ी कम कर दी, गुस्सा भी कम हो गया। उन पीर साहब को आके कहा था अपने बुजुर्ग को कि जी वो बड़ा कमाल का तावीज़ दिया। तो बुजुर्गों ने भी वो कागज़ खोल के सामने रख दिया कि बीबी सादा कागज़ है, कुछ नहीं था इसमें, सिर्फ तूने अपनी जुबान बंद कर ली तो घर के हालात दुरुस्त हो गए। पहले वो आता था बोलता था झगड़ता था, तुम भी झगड़ती थी बोलती थी, वो भी थका हुआ टेंशनों में आता था, तुम भी बोलती थी, घर में फसाद होता था। एक बंदा अपने बोल को दुरुस्त कर ले, घर के माहौल में अल्लाह इंशाअल्लाह फर्क पड़ेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत घरों के माहौल को, इदारों के माहौल को अल्लाह।